वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग चैनल। हम लोग आज जा रहे हैं घूमने के लिए। हमारे भैया लोग हैं और हमारे दोस्त लोग भी हैं। जाएंगे आज बहुत मस्त जगह अरुणाचल प्रदेश का। ये रहा अरुणाचल प्रदेश का व्यू, जो कि देखने में बहुत मस्त लगा। आपको कैमरा में बहुत कम लोग रहा होगा, बट सामने से देखने में बहुत मज़ा है, बहुत खूबसूरत है। और आपको और चलते हैं दिखाने के लिए, और आगे भी दिखाएंगे। बहुत अच्छा व्यू देखिए, बहुत मस्त लग रहा है। हम लोग जा रहे हैं आज घूमने के लिए। बहुत अच्छा जगह, बहुत मस्त जगह, जितना बोलो उतना कम ही है। चलिए आप लोग को दिखाएंगे वहाँ पे। और रहा और जाने वाला रास्ता यह है पुल, जिसको राना घाट बोलते हैं। अरुणाचल प्रदेश का ये नानियर घाट है जो राना घाट बोलते हैं। और वो सब दिख रहा है, सब पहाड़ है और बादल है, जो कि देखने में बहुत खूबसूरत है। और ये रहा नज़ारा पासीघाट का, जो कि देखने में तो बहुत ब्यूटीफुल, बहुत अच्छा लग रहा है, देखने में बहुत सुपर। चलिए आप लोग को और दिखाएंगे। हो रहा है गाड़ी में मस्ती, सैड सॉन्ग बजा के। ये हमारे दोस्त लोग रहा, और ये सब हमारे फ्रेंड लोग, जो कि बहुत मस्त और गाड़ी में मस्त। ये रहा जहाँ जाने वाले थे वहाँ का व्यू, हेलो गाइस, बहुत मस्त है। यहाँ पे फोटो वोटो शूट हो रहा था। और जो पीछे दिख रहा है वो सब पहाड़ है और पानी है, झरना, वो सब झरना का पानी है। और ये रहा, ये सब झरना का पानी है। और रहा पहाड़, चंद्रमा के कारण अच्छा से दिखाई नहीं दे रहा था। और ये सब रहा रेत बालू का, सब दहा दहा कर बालू आया है। और ये रहा कन्हैया, वो राहुल भैया। और ये सब रहा पहाड़।